आपने ट्रैक्टर आज बाहर धूप में ही पड़ी हो, तो अपन ने दिमाग लगाया क्यों ना इस चद्दर के अंदर डाल दें। तो अपन ने पहले तो दोनों टायरों के नीचे खड्डा खोदा, क्योंकि ऊपर ट्रैक्टर को अड़ने का संभावना थी कि ऊपर हुड अड़ सकता था ट्रैक्टर का, क्योंकि हुड बहुत ऊपर आ रहा है तो चद्दर के अड़ ना जाए। फिर अपन ने प्रयास डालने की, देखते हैं अड़ते नहीं अड़ते। एक 2 इंच का फैसला है, अड़ भी सकता है। तो नहीं, चलो अपन कामयाब हो गए चाहों में अपने